एक लड़का अपनी बिल्ली की चमकती आंखों में देख रहा था। तभी उसे एक घूमता हुआ जादुई द्वार दिखाई दिया। अचानक एक अदृश्य शक्ति ने उसे अंदर खींच लिया। वह एक रहस्यमय दुनिया में उतरा, जहां विशाल बिल्लियां खड़ी होकर बोल रही थी। एक चमकती बिल्ली राजा उसके पास आई और फुसफुसाई, तुम चुने गए हो। लड़का घबरा गया। क्या वह हमेशा के लिए फंस गया? द्वार गायब हो गया।